अध्याय 17। छेदीलाल के खर्राटे। कहानी विशेष। प्रस्तुत कहानी के माध्यम से बताया गया है कि आलस्य मनुष्य का शत्रु है। आलसी मनुष्य जीवन में कभी सफलता प्राप्त नहीं कर सकता। जब वह स्वयं को नजरअंदाज करता है तब फिर वह देश विकास के संबंध में क्या सोचेगा। छेदीलाल ने खर खर खर्राटे लेना शुरू किया तो उनके ऊपर बैठे सारे मच्छर उड़ गए। लड़ाकू विमानों की तरह वे उनके शरीर के ऊपर मंडराते रहे, परंतु उनके ऊपर बैठने का साहस किसी को नहीं हुआ। नाक के छेदों के छोटा होने के कारण सांस खींचते समय भिन्न प्रकार का खर्र खर्र स्वर उत्पन्न होता है और सांस छोड़ने से तोन का ऊपर जाना और पुन नीचे गिरना मच्छरमक्खी को भयभीत कर रहा था। कुछ मच्छर देखकर भाग खड़े हुए और आ गए मेरा खून पीने। अपने बचाव में मैं भी नकली खर्राटे भरने लगा, किंतु कब तक? मेरे सो जाने के बाद अवश्य ही मेरा खून पीते होंगे और छेदीलाल के खर्राटे रात के सन्नाटे को चीरते रहे होंगे। मच्छरों के काटने के अनेक निशान मैंने सोकर उठने के बाद अपने मुंह और हाथों पर देखे। छेदीलाल मेरे दफ्तर में ही काम करते हैं। दफ्तर में उन्हें कोई महत्वपूर्ण फाइल नहीं दी जाती। उनके सामने फाइल खुली नहीं कि उनके दिमाग की खिड़की बंद हो गई। मैं ही उन्हें जगाकर बताता हूँ, यह ऑफिस है। आपके खर्राटे ने टाइप करना शुरू कर दिया है। वे मेरी बात बखूबी समझते हैं और मुझे ही अपना शुभिंज तक मानते हैं। पंडित छेदीलाल मेरे दोस्तों में से एक हैं। कभी कभी उनके खर्राटों का मजा लेने के लिए मैं उन्हें रात के खाने पर बुला लेता हूँ और इतना खिलाता हूँ कि उन्हें रात को मेरे यहाँ ठहरना पड़ता है। मेरे बच्चों को तो उनसे बड़ा लगाव है। जिस दिन वे घर आ जाते हैं उस दिन उन्हें कॉमिक्स पढ़ने की जरूरत नहीं होती। वे जानबूझकर उनसे गणित का ऐसा कठिन सवाल पूछते हैं कि खुली पुस्तक के सामने उनके खर्राटे शुरू हो जाते हैं और बच्चे खर्राटे की लय के साथ बोलते जाते हैं, काम बंद करो। बस उन्हें मिला बहाना, पुस्तकें बंद की और चाचा छेदीलाल के नाक के छेदों का फूलना और घटना देखते रहते हैं। हाँ, मेरी पत्नी को मीठी झुंझलाहट जरूर है। एक बार खाना परोसते समय वे सब्जी से भरा बर्तन ले उनसे पूछ रही थी, सब्जी और दूं भाई साहब? उन्होंने यह वाक्य 2 बार दोहराया। पहली बार धीमे से और दूसरी बार थोड़ी सी ऊंची आवाज में। वे समझी शायद वे थोड़ा ऊंचा भी सुनते हैं, मगर बात यह नहीं है। कान तो उनके जरूरत से ज्यादा सुनते हैं। उन्हें नींद का झोंका आ गया था। पत्नी के जोर से बोलने पर उनकी नींद को झटका लगा कि वे अपने आप को नहीं संभाल पाए और आगे की ओर मुंह के बल गिर पड़े। पत्नी के हाथ के डोंगे में उनका मुंह ऐसे डूबा मानो सारी सब्जी एक साथ खाना चाहते हैं। बच्चों की हंसी छूट गई। मैंने उन्हें असभ्यता के लिए डांटा और छेदीलाल जी को उठाकर बाथरूम में मुंह धुलवाने ले गया। सब्जी के छींटे से पत्नी की साड़ी खराब हो गई। वैसे तो घर में सूती और पुरानी साड़ी पहनती हैं, पर जब कोई मेहमान आ जाता है तो नई और महंगी साड़ी पहनेंगी। साड़ी तो उनकी खराब हुई पर ड्राई क्लीन के पैसे उन्होंने उस माह मेरे जेब खर्च से कम कर लिए, क्योंकि छेदीलाल जी मेरे दोस्त हैं। बाद में छेदीलाल जी से ही पैसे उधार ले महीने के कुछ दिन काटे, वेतन मिलने पर लौटा दिए। छेदीलाल जी का शुभचिंतक होने के कारण मुझे उनका पक्ष लेना ही पड़ता है। एक दिन दफ्तर में लंच के समय उनके बारे में चर्चा हो रही थी। बात छेदीलाल के खर्राटे को सुनकर शुरू हो गई। शामिंसा बोला, इतना अधिक सोना भी बीमारी है। मैंने शास्त्रार्थ करते हुए कहा, बीमारी? शामिंसा, यह आदमी की विशेषता है, नींदशक्ता है। नींदशक्ता वैसे? उन्होंने पूछा। नींदशक्त आदमी को ही नींद आती है।
ऐसे आदमी में आत्मबल इतना अधिक होता है कि वह इंचताओं को परास्त कर निश्चित हो सकता है। मैंने उन्हीं से कहा, तुम क्यों नहीं निश्चित सो लेते? दूसरों का समर्थन पाने के लिए मैंने सभी से पूछा, क्यों भाई, इंचता करने वाले की नींद रात में क्या कई बार नहीं खुलती? भूदेव गुप्ता इस बात को जानते थे, तुरंत बोल उठे, गोपाल भाई, तुम ठीक कहते हो। जब तक मेरी बेटी की शादी नहीं हुई थी मेरा भी यही हाल था। अब तो निश्चित सोता हूँ। कभी कभी उसकी ससुराल वालों की दहेज की बातें याद आती हैं तो चिंता घेर लेती है। मैंने दुखती नब्ज पर हाथ रखा और शामिंसा की ओर मुड़ा। क्यों शामिंसा, अब इसे बीमारी कहोगे या निश्चितता? शामिंसा थोड़ा खिसिया गया। उसके खिसियाने के अंदाज से मैं समझ गया कि वह मेरी बातों में आ गया है। मैं अपनी जीत पर गर्व करने लगा, पर मेरा तर्क गलत था। छेदीलाल का अधिक सोना ने संदेह एक बीमारी है। निश्चितता का खर्राटों से कोई संबंध नहीं है। मैंने निश्चितता का तर्क देकर छेदीलाल का पक्ष लिया था। उपस्थित चर्चा में लीन सभी लोग सामाजिक समस्याओं से बुरी तरह झुलसे थे। किसी को बेटी के विवाह की, किसी को बेटे की नौकरी की, किसी को घर के खर्चों की चिंता थी। अतः निश्चितता का तर्क उनके सिर चढ़कर बोला और मैं अविजित होते हुए विजयी घोषित हुआ। 2 बज रहे थे। सभी अपनी अपनी मेजों की ओर चल दिए और मैं उस कोने की ओर बढ़ा जहां से छेदीलाल के खर्राटों की आवाज आ रही थी। शब्दार्थ: महत्वपूर्ण, जरूरी, शुभचिंतक, हितैषी, लगाव, अपनापन, असभ्यता, गंवारपन, विशेषता, विशेष गुण, विशिष्टता, आत्मबल, अपने पर भरोसा, संदेह, जिसमें कोई शंका न हो, अविजित, हारा हुआ, सामाजिक समस्या, समाज में होने वाली परेशानी।